अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़िम, सर्दियां आ गई हैं, गला खराब होना शुरू हुआ है, आवाज बैठ जाती है, साउंड ब्लॉक हो जाता है। बड़ा आसान मजेदार इलाज, इतनी सी सौंफ ला के रख लें घर में, बच्चा हो, बूढ़ा हो, औरत हो, मर्द हो, इतनी सी सौंफ मुंह में डालें, चबाएं और उसका रस निकले। जैसे ही रस यहाँ से यहाँ जाएगा ना, इंशाल्लाह ताला आवाज खुलनी शुरू हो जाएगी। उसको चबा चबा के मजे मजे से, खुश जाएगा तो होती है सौंफ, उसके रस को निगलते रहे, इंशाल्लाह ताला आवाज खुल जाएगी। 3 मिनट 4 मिनट बाद आप चीखना शुरू कर दें, इंशाल्लाह दुखन वुखन सब खत्म हो जाएगी। दिन में 2-3 बार करें, कहाँ की आवाज बंद, कहाँ का साउंड ब्लॉक, इंशाल्लाह बेहतरीन रिजल्ट देगा। इस तरह की छोटी छोटी सी मजेदार रेमेडीज देखने के लिए मेरे चैनल हकीम लाडलो को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को बहुत ज्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज।